सो गाइस देखो, टूटे रॉड पे मारी है। ये देखो यहाँ से टूट गया है। नया नहीं लाया, नया घर पे है। सजीद भाई के पास से लिए थे। और ये रिंग मेगा कूड़ा, जिसको भी चाहिए स्क्रीन पे नंबर होगा, उस पर कांटेक्ट कर सकते हो। मैं स्क्रीन पे नंबर दूंगा। रॉड टूटे बाद भी बहुत ज़बरदस्त जोड़ा है मैंने भी, और अभी टूटा नहीं। ये 2-1.5 किलो का नग होगा शायद। चलो, वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूले।